हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी नई वीडियो बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, अक्सर जब हम बाइक को बहुत कम इस्तेमाल करते हैं तो उसकी बैटरी ख़राब होती रहती है और बैटरी को रिप्लेस कराने का खर्चा करीब 1200 रुपये आता है। अगर आपको रात में बाइक को नहीं चलाना है, सिर्फ हॉर्न, अगर आप दिन में बाइक चलाते हैं तो उसमें आपको इंडिकेशन का इस्तेमाल, इंडिकेटर लेफ़्ट राइट इंडिकेशन की ज़रूरत पड़ती है और हॉर्न की ज़रूरत पड़ती है। तो उसके लिए एक बहुत ही चीप एंड बेस्ट उपाय ये है कि फ्रेंड्स, इसमें आप एक इलेक्ट्रॉनिक कंडेंसर लगा सकते हैं जिसकी मदद से आपका हॉर्न बहुत अच्छा बजेगा और इंडिकेटर भी आपके काम करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इलेक्ट्रॉनिक स्पेयर पार्ट शॉप से एक कंडेंसर बाई कर लेंगे। आप 4700 mfd या 10,000 mfd का 50 वोल्ट या 63 वोल्ट का एक कंडेंसर ले लेंगे। उसके में प्लस और माइनस टर्मिनल लिखा होता है। माइनस को बैटरी के माइनस से कनेक्ट कर देना है और प्लस को बैटरी के प्लस से कनेक्ट कर देना है। इस तरह से जितना ज़्यादा mfd का आप कंडेंसर लेंगे, आपका हॉर्न उतना तेज़ बजेगा। और आप वोल्टेज का ध्यान रखिएगा, आपको 4700 mfd या 10,000 mfd का लेना है और 50 वोल्ट या 63 वोल्ट का लेना है उसमें। और आगे मैं दिखा देता हूँ किस तरह से उसमें तार 2 जोड़ लेना है और इस तरह से बैटरी में कनेक्ट। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं, ये मेरे फिलिप्स कंपनी का ये कंडेंसर है। आप ये 4700 mfd का या इससे अधिक mfd का ले लीजिएगा और इसका वोल्टेज 50 वोल्ट का लीजिएगा। 50 वोल्ट का लीजिएगा, इससे कम का मत लीजिएगा क्योंकि 12 वोल्ट की बैटरी होती है और उसमें कुछ चार्जिंग करंट कुछ ज़्यादा आती है। इसलिए आप जो 4700 mfd और 50 वोल्ट का लीजिएगा, 50 वोल्ट 63 वोल्ट का लीजिएगा। और 4700 से अधिक mfd का मिल जाए तो उससे अधिक mfd का ले लीजिएगा और इस तरह से 2 तार जोड़ लीजिएगा। इसमें देखिए आप फ्रेंड, ये देख सकते हैं कि निगेटिव है, तो यहाँ पे निगेटिव वाला वायर जोड़ लीजिएगा और इधर जो दूसरा वाला पॉजिटिव हो गया। इसमें पिन बनी रहती है, इसमें लीड छोटी है, इसमें बहुत इतनी लंबी लंबी लीडें मिलती हैं, इसमें कंडेंसर में लगी रहेंगी इतनी लंबी लंबी लीडें। तो उसमें आप दो वायर जोड़ लीजिएगा। और जैसे कि ये बैटरी का निगेटिव है तो इस पे जो तार जोड़ेंगे वो निगेटिव हो जाएगा और इधर वाले पर जो दूसरा वाला होगा वो पॉजिटिव होगा। इस तरह से 2 तार को जोड़ लेना है और इसको ये प्लस वायर है, ये बैटरी के प्लस में कनेक्ट कर दीजिएगा बढ़िया से। आप इसको यहाँ से छील के इस तरह से, जैसे मैंने छीला हुआ है, इसको और छील लीजिएगा और बैटरी के पॉजिटिव पे कनेक्ट कर दीजिएगा। और ये निगेटिव वाला जो येलो वायर है, इसको बैटरी के निगेटिव पे कनेक्ट कर दीजिएगा। तो इस तरह से आपका जो हॉर्न होगा वो जलेगा ही, जलता रहेगा। और आपको कंडेंसर लेना है 4700 mfd या उससे अधिक mfd का जो मिल जाए, आपको लेके इस तरह से लगा देंगे तो आपका हॉर्न, अगर आप बाइक को रात में इस्तेमाल नहीं करते हैं, खाली दिन में इस्तेमाल करते हैं तो हॉर्न की ज़रूरत पड़ेगी। और बैटरी अगर ख़राब है तो हॉर्न नहीं बजेगा। तो आप इसमें इस कंडेंसर को लगा कर अपने हॉर्न को आसानी से जला सकते हैं। हॉर्न आपका तेज़ आवाज़ में बजेगा। तो ये एक बहुत ही कम कीमत में आपको मिल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक शॉप में मिल जाएगा, वहां से आप इसको बाई कर सकते हैं। बस इसका सिंपल कनेक्शन है, निगेटिव वाले को इसमें तार आप जोड़ देंगे, निगेटिव वाले को बैटरी के निगेटिव पे जोड़ देना है और पॉजिटिव वाले को बैटरी के पॉजिटिव पे जोड़ देना है। तो इस तरह से, मगर ये इसकी इतनी क्षमता नहीं होती कि ये बैटरी आपकी बाइक की जो लाइट हो उसको जला सके। तो इससे हॉर्न बहुत अच्छा बजता है। अगर आप बाइक दिन में इस्तेमाल करते हैं तो हॉर्न इससे बहुत बढ़िया बजेगा। तो आप इसको लगा सकते हैं, बहुत कम कीमत में आपका ये मात्र 50 रुपए में मिल जाएगा आपको इलेक्ट्रॉनिक स्पेयर पार्ट शॉप में। आप इसको लेके लगा लीजिएगा। और अगर बैटरी है तो बैटरी तो बहुत ही अच्छी है, तो उससे आपके इंडिकेटर भी, आपका हॉर्न भी बजेगा, आपकी लाइट भी जलेगी और उसमें सारे फंक्शन हो जाएंगे। लेकिन अगर आपका बैटरी बार बार ख़राब हो जाती है, आपको रात में ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो आप इसको लगाकर अपने हॉर्न को और इंडिकेटर से जो करंट आती है उसकी आर्मेचर से, तो उससे आप जला सकते हैं।